वेलकम एवरीवन। आज एक क्रॉम्पटन का जो ऑन एचपी का मोटर है, ये मोटर को रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए स्पेसिफिकेशन पूरा लिखा हुआ है, क्या क्या है इसमें। तो पहले लाइन देके चेक करेंगे इसका प्रॉब्लम क्या है, सीरीज़ लाइन देके चेक करेंगे पहले, ठीक है। तो देखिए कोई भी लाइन इसमें नहीं शो हो रहा है, कोई भी लाइन नहीं ले रहा है। कुछ तो लाइन लेना चाहिए था। ये मोटर जो है चल नहीं रहा है, ठीक है। तो ऑन बाय ऑन करके ओपन करेंगे, ओपन करके देखते हैं क्या है, कहाँ से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो देखिए ओपन कर लिया, और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे जो डस्ट है, बहुत ज़्यादा गंदगी दिख रहा है मुझे। देखिए बहुत ज़्यादा गंदगी दिख रहा है अंदर में। अभी सीधा कॉइल के कनेक्शन के साथ लाइन देके चेक करेंगे क्या लाइन ले रहा है कि नहीं, बॉडी में करंट आ रहा है कि नहीं, ठीक है। कॉइल का कनेक्शन ज़्यादातर लूपिंग के वजह से ख़राब हो सकता है, और कॉइल जो है वो जलने के वजह से भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो थोड़ा बॉडी में करंट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी क्या करेंगे, ये कैपेसिटर ओपन कर लिया, और ओपन करने के बाद देखिए कैपेसिटर तो बिल्कुल सही है, लेकिन अभी जो है कॉइल चेक करेंगे। देखिए कॉइल में किसी स्टार्टिंग और रनिंग में किसी में भी लाइन नहीं आ रहा है। मीटर से भी, मल्टीमीटर से भी आपको बाजार रेंज में रख के चेक करके दिखाएंगे। देखिए यहाँ पे अगर कॉइल अच्छा होता, कॉइल के साथ कनेक्शन अच्छा होता, तो वहाँ पे ओम्स शो होता, वैल्यू शो होता, ठीक है। तो ऑन बाय ऑन करके ओपन कर लेंगे सब कुछ, तीनों नट वगैरह जो भी कुछ है ऑन बाय ऑन करके ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है वो देखेंगे। कॉइल भी जल सकता है, कॉइल का जो लूप है, लूप भी ख़राब हो सकता है, लूप भी जल सकता है, ठीक है। तो ऑन बाय ऑन करके देखेंगे, जो भी हो प्रॉब्लम जो भी हो वो फाइंड आउट करेंगे। और यहाँ पे देखिए अंदर से बहुत जो है पानी निकल रहा है, देखिए। तो पानी जाने के अंदर में पानी जाने के वजह से ही ये प्रॉब्लम जो है आया। तो देखिए कितना ज़्यादा पानी निकल रहा है, बहुत ज़्यादा। तो मोटर के अंदर पानी तो नहीं जाना चाहिए था, तो जैसे भी करके हो पानी तो गया अंदर में। तो ऑन बाय ऑन करके ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो वीडियो पे बने रहिए, और ऑन बाय ऑन करके मोटर का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो तीनों नट को ओपन करने के बाद यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके हीट करना होगा। हीट करने के बाद मोटर जो है पूरा बखेर लिया, ओपन कर लिया। और यहाँ पे देखिए दोनों बियरिंग जो है बिल्कुल डैमेज हो गया। ये भी बिल्कुल प्ले हो रहा है। ये बियरिंग तो इतना ज़्यादा प्ले नहीं होना चाहिए था, तो ये बियरिंग भी डैमेज हो गया। दोनों बियरिंग भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी कॉइल का कंडीशन देखेंगे, क्या कंडीशन है कॉइल का, ठीक है। और ये दोनों बियरिंग भी चेंज करना होगा। और कॉइल का कंडीशन जो है देखिए बहुत ही बुरा हाल है। कॉइल के अंदर पानी जाने की वजह से कंडीशन जो है बहुत बुरा हाल हो गया। आप भी देख सकते हो क्या हाल हुआ है। तो कॉइल का दूसरा साइड देखिए, जिस साइड से कनेक्शन यहाँ पे लूपिंग करके बाहर बाहर की तरफ गया कनेक्शन, कॉइल का कनेक्शन, तो इस साइड में थोड़ा जला हुआ नज़र आ रहा है। देखिए यहाँ पे थोड़ा जला हुआ नज़र आ रहा है। लगभग कॉइल ठीक ठाक ही लग रहा है, लेकिन क्या कंडीशन है वो चेक करने के बाद ही पता चलेगा। अभी तो यहाँ पे थोड़ा जला हुआ नज़र आ रहा है, और लूपिंग का ही प्रॉब्लम लग रहा है। तो क्या करेंगे, अभी ये कॉइल सब कुछ जो है, कॉइल है और स्टार्टर है, सब कुछ क्लीन करेंगे, अच्छे से क्लीन करेंगे। और क्लीन करने के बाद देखिए अच्छे से क्लीन कर लिया। और अभी क्या करेंगे, ब्लोअर की मदद से प्रेशर देंगे, हवा प्रेशर देंगे, अच्छे से प्रेशर देके जो अंदर में पानी है वो भी निकाल देंगे धीरे धीरे करके। तो देखिए बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया। और अभी क्या करेंगे, चेक करेंगे जितना भी सारा ये ड्रेसिंग किया हुआ है
वो कट करेंगे। कट करने के बाद कॉइल को पहले चेक करेंगे, कॉइल का क्या कंडीशन है वो देखेंगे। चेक करने के बाद ऑन बाय ऑन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो कनेक्शन जैसे था बस ऐसे ही देख देख के अच्छे से ओपन करेंगे, फिर कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन करके देखेंगे, बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। स्टार्टिंग रनिंग जो कॉइल है, स्टार्टिंग कॉइल, रनिंग कॉइल, कॉमन का वायर है, वो सब कुछ देख के ओपन करेंगे। और यहाँ पे जो जल गया है ये, इसका कनेक्शन भी बिल्कुल देख के करना है, किसके साथ कौन सा वायर जाएगा, ठीक है। तो देख कनेक्शन करने के बाद चेक करेंगे। चेक करने के बाद फिर आगे बढ़ेंगे। अगर कॉइल अच्छा हो तो ठीक है। तो यहाँ पे चेक करने के लिए टेम्पोररी कनेक्शन किया और अच्छे से सूखने के बाद चेक भी किया, तो कॉइल बिल्कुल सही है, मैग्नेटिक हो रहा है। अभी क्या करेंगे, परमानेंट कनेक्शन जो लूपिंग है, परमानेंट अच्छे से लूपिंग करेंगे। अच्छे से लूपिंग करने के बाद फिर ड्रेसिंग करेंगे। ड्रेसिंग करने के बाद बर्निश करेंगे, ठीक है। फिर चेक करके देखते हैं। तो वन बाय वन करके आगे बढ़ते हैं। अभी लूपिंग कर लेते हैं वन बाय वन करके। तो जैसे कनेक्शन था बस वैसे ही कनेक्शन करेंगे, बिल्कुल इधर उधर नहीं करेंगे। स्टार्टिंग रनिंग जो कॉमन का वायर है, जो वायर चल गया था वो भी कनेक्शन करेंगे। और कनेक्शन जो है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से अच्छे से करना होगा। कोई भी लूज़ वगैरह क्या इधर उधर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो पे बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो मोटर रिपेयर करने के ऊपर और भी काफ़ी सारा वीडियो है मेरे चैनल में, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हो। तो देखिए लूपिंग करने के बाद अच्छे से ड्रेसिंग कर लिया। अभी क्या करेंगे, बर्निश करेंगे। तो बर्निश करने से पहले कॉइल को अभी चेक करके देखते हैं। तो सीरीज़ लाइन की मदद से कॉइल को चेक करेंगे। कॉमन वायर में एक वायर जो है कनेक्शन कर दिया। अभी देखिए कोई भी बॉडी का इशू नहीं है इसमें। तो स्टार्टिंग और रनिंग का जो वायर है वो देखेंगे, वो ले रहा है कि नहीं कनेक्शन, ठीक है। तो देखिए ये भी ले रहा है, पहले जो नहीं ले रहा था, देखिए बिल्कुल सही हो गया। अभी क्या करेंगे, वो मैग्नेटिक हो रहा है कि नहीं वो भी चेक करके देखेंगे। वो कैसे चेक करेंगे, जो स्टार्टिंग और रनिंग का वायर है वो किसी एक में लाइन देंगे, देखिए। और स्क्रू ड्राइवर जो है, जो देखिए आप साउंड सुन सकते हो, लाइन देने के साथ साथ ही मैग्नेटिक हो रहा है। और जो स्क्रू ड्राइवर है वो स्क्रू ड्राइवर को वो अंदर की तरफ खींच रहा है, देखिए आप साउंड भी सुन सकते हो। तो दोनों स्टार्टिंग और रनिंग दोनों कॉइल जो है अच्छे से काम कर रहा है, वो मैग्नेटिक हो रहा है। तो ऐसे करके भी आप चेक करके देख सकते हो कॉइल सही है कि नहीं, ठीक है। सीरीज़ लाइन की मदद से लाइन देने के बाद अंदर में कुछ रखने के बाद वो मैग्नेटिक हो रहा है कि नहीं वो चेक करना पड़ता है। तो सब कुछ सही हो गया। अभी क्या करेंगे, अच्छे से बर्निश करेंगे। बर्निश करने के बाद सुखाएंगे। जो 100 वाट का बल्ब है वो बल्ब चलाएंगे जितने देर तक वो नहीं सूखता अच्छे से, ठीक है। तो लगभग 5 घंटे सूखने के बाद देखिए, अच्छे से सुखाने के बाद अभी क्या करेंगे, वन बाय वन करके असेंबल करेंगे। अच्छे से सूख गया, 4-5 घंटा ऐसे ही छोड़ दिया था तो अच्छे से हीट हुआ। और हीट होने के बाद ये बर्निश जो है अच्छे से सूख गया, ठीक है। अभी क्या करेंगे, जो बियरिंग है बियरिंग को रिप्लेस करेंगे। और बियरिंग यहाँ पे यूज़ करेंगे ACS का, ठीक है। जो हाई क्वालिटी का बियरिंग है वो ही यूज़ करेंगे। तो बियरिंग को सेट कैसे करेंगे, धीरे धीरे करके चारों साइड में हिट करेंगे। बियरिंग जो है अच्छे से सेट हो जाएगा। और बियरिंग सेट करने के बाद वन बाय वन करके असेंबल कर लेंगे। मोटर का फुल असेंबल तो नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा, इसलिए जो इम्पोर्टेंट पार्ट है वो ही दिखाएंगे। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा
हीट करना होगा, इक्वली हीट करना होगा। जो एडजस्ट है एडजस्ट करना होगा, एडजस्ट करके नाट को टाइट भी करना होगा। और सब कुछ करने के बाद कैपेसिटर का कनेक्शन कर दिया। अभी सीरीज लाइन की मदद से चेक भी कर लिया वो बॉडी हो रहा है कि नहीं इसमें, तो बॉडी का इशू नहीं है। तो डायरेक्ट लाइन देके अभी देखिए चेक कर रहा हो, बिल्कुल मोटर का जो प्रॉब्लम था वो बिल्कुल सॉल्व हो गया। अभी घूम रहा है और साउंड भी बिल्कुल लो है, अच्छे से घूम रहा है। तो अभी करंट भी चेक करेंगे कितना एम्पियर ले रहा है। स्टार्टिंग टाइम देखिए 2.9 की 3 एम्पियर ले रहा है। 3 एम्पियर नो लोड में 3 एम्पियर ले रहा है, ठीक है। ये मोटर का जो मैक्सिमम करंट रेटिंग है देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 5.8 एम्पियर, मैक्सिमम करंट रेटिंग 5.8 एम्पियर। तो मोटर का करंट लोड तो बिल्कुल सही है, जो एम्पियर ले रहा है वो बिल्कुल सही है 3 एम्पियर। तो अभी क्या करेंगे, वाटर सील को सेट करेंगे। तो अभी ऑन बाय ऑन करके सब कुछ सेट कर लेते हैं, असेंबल कर लेते हैं। अच्छे से असेंबल करने के बाद फाइनल टेस्टिंग करते हैं, ठीक है। तो फाइनल टेस्टिंग करेंगे सब कुछ असेंबल करने के बाद। वीडियो पे बने रहिए। और मेरे चैनल में और भी काफ़ी सारा वीडियो है, मोटर रिपेयरिंग के ऊपर, फ़ैन रिपेयरिंग के ऊपर, टीवी रिपेयरिंग के ऊपर, और भी डिफरेंस टाइप के ऊपर वीडियो है। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। वहाँ से आप देख सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। अभी अच्छे से कैपेसिटर का कनेक्शन और जो लाइन का कनेक्शन वायर है वो भी कर दिया। अभी टाइलॉक के मदद से फिनिशिंग कर दिया। जो ड्रेसिंग है अच्छे से ड्रेसिंग कर दिया। काम जो है बिल्कुल अच्छे से करना होगा, ठीक है। देखने में भी अच्छा लगना चाहिए, ऐसे करना होगा। अभी लाइन देके चेक करेंगे, देखिए प्रॉब्लम जो था बिल्कुल सॉल्व हो गया, अभी अच्छे से चल रहा है। तो थैंक यू एवरीवन, थैंक यू फॉर वाचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।